अस्सलाम वालेकुम गाइज़, मेरा नाम मोहम्मद इशफाक है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम इसहाक ऑटोज़ है। आइए आप लोगों को मैं एक बाइक दिखाना चाहता हूँ। ये आप देख सकते हैं हीरो की बाइक है और ये 5 का मॉडल है और इसकी मैं बाइक की सर्विस करने जा रहा हूँ। ये देख सकते हैं बिल्कुल मट्टी है गाड़ी। इसको मैं बिल्कुल साफ़ करूँगा अपने तरीके से, आप लोगों को दिखाऊँगा ये बाइक कैसे साफ़ की जाती है और इसकी सर्विस कैसे की जाती है। आइए आप लोगों को मैं पूरी वीडियो दिखाऊँगा, मेरी पूरी वीडियो को देखना। आप लोगों को इसलिए मैं वीडियो दिखा रहा हूँ, ये काम सिखाने के लिए और सर्विस के तरीके बताने के लिए, गाड़ी घर बैठे कैसे सर्विस कर सकते हैं आप। आइए आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, स्टार्ट करता हूँ। पहले तो इसका क्या नाम है, प्लग कैप निकाल लेना है और प्लग कैप निकाल के फिर इसकी सर्विस करो, क्योंकि प्लग कैप में पानी चला जाता है। और दूसरी बात, इसको क्या नाम है, मैं इसको साफ़ करूँगा तो पहले तो मैं इसको पानी लगाऊँगा। ये आप देख सकते हैं पानी भर रहा है नल से। इस मग्गे के साथ मैं पानी मारूंगा, मग के साथ पूरी गाड़ी को पानी मार के इसकी सर्विस करूंगा। आप लोगों को दिखाऊंगा इसकी सर्विस कैसे की जाती है। ये आप देख सकते हैं मैं इसको पानी मार रहा हूँ। ये इसको मैं पानी पूरा मारूंगा पूरी बाइक को। ये आप देख सकते हैं, मैं पूरी बाइक को पानी लगा दिया है बिल्कुल अच्छी तरीके से और पानी लग गया। इसको मैं शैम्पू भी लगा सकता हूँ और मैं इसको सर्फ एरियल पड़ा है, मैं एरियल सर्फ लगाऊंगा और वो भी दिखाऊंगा सर्फ एरियल कैसे लगता है। देख सकते हैं मैंने इसमें पानी डाल लिया है, सर्फ एरियल डालूंगा। सर्फ एरियल डाल के मिक्स करूंगा, वो आपको दिखाऊंगा कैसे मिक्स करते हैं। आप देख सकते हैं सर्फ एरियल इसमें अंदर डाल दिया है। ये आप इसको उसके हाथ से हिला सकते हैं। ये आप देख सकते हैं पूरी झग बन जाएगी। तौलिए वाला कपड़ा है नरम सा, इसको डुबो लेना है सही तरीके से। डुबो के इसको बिल्कुल साफ़ करके ना इसको अच्छी तरीके से फिर इसको लगाना शुरू करूँगा। आप लोगों को दिखाऊंगा कैसे लगता है। टैंकी पे स्टार्ट करते हैं। ये आप देख सकते हैं टैंकी पे, उसके बाद सीट, बाइक की सीट के बाद इसको टापों पे लग रहा है सर्फ। ये आप देख सकते हैं इसको इंजन को मैं मार रहा हूँ सर्फ। ये मट्टी है, आप देख सकते हैं इसकी मट्टी भी निकल जाएगी बिल्कुल, क्योंकि ये जज़ब हो जाता है और इसको खींच लेता है सर्फ ना, सफाई अच्छी करता है सर्फ जो होता है। ये हेड पे मैं मार रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं। ये इंजन की बिल्कुल सफाई कर रहा हूँ, ये चेचस पे मार रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं इंजन की सफाई हो गई है। ये आप देख सकते हैं इंजन बिल्कुल साफ़ पड़ा हुआ है और ये चेचस पे बिल्कुल मार रहा हूँ। ये कारपेटर है, कारपेटर पे सर्विस इसकी टाइट करूँगा क्योंकि सफाई अच्छी होती है। जितनी सफाई गाड़ी की करेंगे और इंजन को सेट रखेंगे, इंजन पे मट्टी नहीं चढ़ने देंगे, व्हीलों पे मट्टी ना हो, तो गाड़ी बिल्कुल हल्की चलती है और बहुत अच्छी स्पीड भी होती है और एवरेज, पेट्रोल की जो एवरेज होती है ना वो भी अच्छी होती है। क्योंकि पेट्रोल की सेटिंग काफ़ी कहते हैं, कारपेटर की सेटिंग नहीं है। अक्सर व्हील जो जाम होता है ना, गाड़ी गर्म होती है और इंजन गर्म होता है, हीट अप मारता है। आप देख सकते हैं चैन कवर को मैं धो रहा हूँ और इसको शैम्पू सर्फ लगा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं ये मट्टी है, इसको बिल्कुल निकालनी है मुझे। डबल स्टैंड पे मार रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं नंबर प्लेट और बैक लाइट, इंडिकेटर को सर्फ लगा रहा हूँ और उसके बाद माडी गार्ड हैं, ये माडी गार्डों पे भी लग रहा है कपड़ा। टायर हैं, इसको भी कपड़ा मार रहा हूँ, फिर इसको बुरश मारूंगा, ये बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। ये आप देख सकते हैं इस पर मट्टी भी है बहुत, ये बिल्कुल साफ़ हो रहा है। इसको अच्छी तरीके से साफ़ करूँगा। ये सलेंसर पे अब मारने जा रहा हूँ, कपड़ा धो रहा हूँ अच्छी तरीके से, क्योंकि मट्टी जो होती है ना इसको निकालना है मुझे। ये घर बैठे इसलिए कर रहा हूँ, ये अपनी खुद की घर की बाइक है मेरी, तो मेरे पास माशाल्लाह बाइकें तो बहुत हैं अपनी घर की, कज़नों की भी हैं, मामू की भी हैं। इस टाइम मैं एक बाइक लेके आया अपनी, दिल से मैं इसको बनाई है, ये मेरी खुद की बाइक है। अगले जंप है, इसको भी मैं मारने जा रहा हूँ सर्फ। ये आप देख सकते हैं
ये अगले माडी गार्ड पे मार रहा हूँ, अगले जंप हो गए हैं, अगले माडी गार्ड रहते थे ये भी हो गया। और उसके बाद ये बील है, अगला बील टायर पे मार रहा हूँ और रिम की भी सफाई हो जाती है अच्छी तरीके से। ये मीटर पे मार रहा हूँ, कपड़ा हेडलाइट पे और हैंडल पे। इसको तरह तरह के, क्योंकि जरी हल्की सी भी मट्टी ना हो तो सफाई नज़र नहीं आती, इसलिए मैं मार रहा हूँ, सफाई कर रहा हूँ अपनी बाइक की। ये आप देख सकते हैं बुरश मैंने उठाया हुआ है, ये आप टायरों को मैं मार रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं। ये देख सकते हैं एक टायर पे मैंने बुरश मार लिया है और दूसरा टायर पे मैं बुरश मारने जा रहा हूँ। ये आप लोगों को दिखा सकता हूँ मैं बुरश कैसे मार रहा हूँ, ये देख सकते हैं। ये बिल्कुल ब्लैक हो जाएंगे टायर, इसको बुरश सही तरीके से लगाओ ना टायर बिल्कुल साफ दिखाई देंगे। इसको पॉलिश लगाएंगे। देख सकते हो दोनों टायर बाइक बिल्कुल धुल गई है। इसको मैं पानी मारने जा रहा हूँ, ये आप लोगों को दिखाऊंगा पानी कैसे मारे। वैसे ही पानी मारना है जैसे पहले मैंने मारा है पानी। ये आप देख सकते हैं, इस पूरी बाइक को पानी मारूंगा, ये आप लोगों को दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं मैं पानी बिल्कुल मार रहा हूँ। ये माशाल्लाह बिल्कुल बाइक बिल्कुल साफ़ हो गई है, अच्छी सी बाइक सर्विस अच्छी सी हो गई है। ये आपके सामने हैंडल पे मार रहा हूँ। पानी तो ज़ाया होता है, पंप पे पानी ज़ाया नहीं होता, मग के साथ पानी ज़ाया बहुत होता है। ये बिल्कुल मैंने पानी इसको बिल्कुल मार लिया है और ये देख सकते हैं इसको कपड़े वही कपड़े को इसको अच्छी तरीके से साफ़ करना है मुझे। ये बाइक बिल्कुल सर्विस हो गई है। अब मैं इसको बाहर निकाल रहा हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ।